Okay, dear students, welcome to all of you. Today we are going to discuss about the multivibrator. In the last term, we have discussed that there are basically two type of multivibrator. One is the edge-stable multivibrator and second is the mono-stable multivibrator that we will study. You know, although there is a bistable multivibrator is also present, but we will study about the edge stable and mono stable multivibrator. So what is the, we see that the in the edge stable multivibrator there is a note a single stable state, but in the mono stable multivibrator there is a one stable state, and in the bistable multivibrator there are the two stable states. So now we see that what is the circuit diagram of the monostable multivibrator using the 555 IC timer. So that is the 8-pin 555 IC that we have seen here, and we are connecting the two component here. Basically one is the R and another is the C. These are the two external components are connected in the circuit to make is the monostable multivibrator circuit that you can see here. Here in this circuit we can see that we apply the trigger input at the pin number 2 of this IC, and at the pin number 3 we are taking the output, and the supply to the RC circuit is provided with the help of the VCC that is connected at the pin number 4. And threshold is applied at pin number 7 or 6. So we can see what is the internal diagram of the this monostable multivibrator. It has only one stable state and require only two extra components to make it work as a monostable multivibrator. One resistor and another is the capacitor. When a trigger pulse is applied, when a negative trigger pulse we can say is applied to produce at the output and returns back to the stable state after a time interval. Duration of time for which the pulse is high will depend on the timing circuit that consists of R and C. So we will see the operation, that is the internal diagram of the 555 IC, and R and C are also externally connected. So here we can see that the from here till now yahan tak ye hamara internal diagram hai, that is the 555 IC ka, that is the internal diagram we can see here. And now we can say that there is a three resistors 5k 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 ohm, that is the why it is called the 555 timer. There is a two comparator, comparator 1 and comparator 2. One flip-flop is here, we are using here, and inverting buffer, that output is reverse here. So we can see that here first we apply the internal connection we can see. So detailed operation, now we will see that how it will operate the circuit, hamara ye kis tarah se operate ho raha hai, and what we are getting. So we will see that the initially the flip-flop is reset. शुरू में हमारा क्या होता है कि here is the zero and it is the one, और हमारा जो flip flop है that is the reset, that is in the reset. This will permit the discharge transistor to go to saturation. इससे क्या होता है, हमारा जो ये discharge transistor है ये saturation region में चला जाता है, that go into the saturation region. Saturation region में हमारा डिस्चार्ज ट्रांजिस्टर मूव करता है. द कैपेसिटर सी इज कनेक्टेड टू द ओपन कलेक्टर ऑफ द ट्रांजिस्टर. जैसा कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो कैपेसिटर हमारा सी है वो कलेक्टर से कनेक्टेड है, ट्रांजिस्टर के कलेक्टर से कनेक्टेड है. इज प्रोवाइडेड विद ए डिस्चार्ज पाथ, ये हमारा कैपेसिटर डिस्चार्ज पाथ प्रोवाइड करता है. तो यहाँ पर हमने चार्ज और डिस्चार्ज पाथ को डॉटेड लाइन से वी हैव इंडिकेटेड हियर. यहाँ पर हमारा चार्जिंग पाथ है, दैट इज इंडिकेटेड विद द हेल्प ऑफ द
ये हमारा डार्क लाइन से हमने इंडिकेट किया हुआ है, और डिस्चार्ज पाथ को वी हैव इंडिकेटेड विद द हेल्प ऑफ द डॉटेड लाइन से हमने इंडिकेट इसको किया है. तो वी कैन सी दैट हियर दैट वी कैन ऑब्जर्व दैट द सी विच इज कनेक्टेड टू द ओपन कलेक्टर ऑफ द ट्रांजिस्टर. तो कैपेसिटर डिस्चार्जेस थ्रू कंप्लीटली डिस्चार्जेस एंड द वोल्टेज अक्रॉस इट इज जीरो. हमारा जो कैपेसिटर है वो टोटली डिस्चार्ज हो जाएगा थ्रू दिस पाथ एज द डॉटेड लाइन शो देयर, और इट इज डिस्चार्ज थ्रू दिस पाथ एंड द टोटल वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटर वीसी विल बी इक्वल टू जीरो. यहाँ पर हमारे पास ये जीरो वोल्टेज हो जाती है. दैट इज कनेक्टेड विद द सिक्स नंबर पिन ऑफ द आईसी, जो कि हमारे आईसी के यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है कि ये सिक्स नंबर पिन से हमने इसको कनेक्ट यहाँ पर किया हुआ है कंपैरेटर वन से. तो कैपेसिटर डिस्चार्ज कंप्लीटली और वोल्टेज अक्रॉस इट इज जीरो. द आउटपुट एट पिन थ्री इज लो. तो हमारा जो पिन थ्री है वो हमारा उस पर हमको आउटपुट है वो हमें यहाँ पर जीरो मिल रहा है यहाँ पर. नाउ वॉट विल हैपन दैट वेन ए नेगेटिव गोइंग ट्रिगर पल्स इनपुट इज अप्लाई. जब हम एक नेगेटिव पल्स अप्लाई करते हैं इनपुट पर ट्रिगर पल्स, तो पल्सेज कैन बी आइदर द नेगेटिव ट्रिगर पल्स जिसको कि हम इस तरह से इंडिकेट करेंगे, और जो हमारे पॉजिटिव ट्रिगर पल्स होगी दैट इज इंडिकेटेड बाय दिस. इस तरह से हम इसको इंडिकेट करेंगे पॉजिटिव ट्रिगर पल्स को. तो जब हम यहाँ पर नेगेटिव ट्रिगर पल्स को अप्लाई करते हैं तो वॉट वी विल सी, हम इस सर्किट में क्या देखते हैं, वॉट वी विल ऑब्जर्व इज अप्लाई टू द ट्रिगर कंपेरेटर टू. जब हम इस कंपेरेटर टू पर अप्लाई करते हैं इट इज कंपेयर्ड विद ए रेफरेंस वोल्टेज ऑफ 1/3 VCC. जो यहाँ पर हमारी रेफरेंस वोल्टेज 1/3 VCC हमने यहाँ पर ले रखी है, इससे ये हमारा कंपेयर होता है. हियर वी आर कंपेयरिंग विद दिस. यहाँ पर हम इन दोनों का कंपेरिजन कर रहे हैं कि जो हमने यहाँ पर इनपुट दिया और जो हमारी रेफरेंस वोल्टेज थी, तो बोथ आर कंपेयर्ड हियर. यहाँ पर हमने दोनों को कंपेयर यहाँ पर किया. तो वॉट विल हैपन, द आउटपुट रिमेन लो. जब तक हमारा आउटपुट लो कब तक आता है, व्हेन द लो अंटिल द ट्रिगर इनपुट इज ग्रेटर देन द रेफरेंस वोल्टेज. जब तक हमारा रेफरेंस वोल्टेज है ट्रिगर इनपुट हाई है तो वी आर गेटिंग द आउटपुट लो, और एट द मोमेंट द वोल्टेज गोज बिलो 1/3 VCC. जैसे हमारे ट्रिगर वोल्टेज है वो लो हो जाती है 3 VCC से 1/3 VCC से, तो हमारा जो आउटपुट है द आउटपुट द कंपेरेटर गोज हाई एंड दिस विल सेट द फ्लिप फ्लॉप. तो ये हमारे फ्लिप फ्लॉप को क्या करेगा, जो भी हमारा रीसेट था दैट विल नाउ विल बी सेट. ये हमारा फ्लिप फ्लॉप सेट हो जाएगा व्हेन वी विल गेट हाईर एंड फ्लिप फ्लॉप विल बी सेट. Now in that condition, hence the output at pin 3 will become high. तो हमको यहाँ पर जो आउटपुट है पिन 3 पर, यहाँ पर हमको हाई आउटपुट है वी विल गेट हेयर, वी विल गेट द वन हाई आउटपुट हेयर. तो नाउ इन दिस मैनर हैंस द एट द सेम टाइम द डिस्चार्ज ट्रांजिस्टर इज टर्नड ऑफ. अभी हमारा जो डिस्चार्ज ट्रांजिस्टर था जो सैचुरेट में रीजन में था ये हमारा ऑफ हो जाएगा, और नाउ द कैपेसिटर विल स्टार्ट टू चार्ज. अब हमारा जो जैसे ही हम वन हुआ तो कैपेसिटर है वो हमारा चार्ज होना शुरू हो जाएगा. ये चार्ज होता है और इस पर वोल्टेज है दैट इज द थ्रीफोल्ड वोल्टेज अप्लाई एट द पिन नंबर 6 ऑफ द कंपैरेटर 1. तो हम इसको 2/3 VCC से इसको कंपेयर करते हैं. आउटपुट एट पिन 3 विल रिमेन हाई अंटिल द वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटर रीचेज 2/3 VCC. तो जैसे ही 2/3 VCC से ये ज्यादा हो जाता है कैपेसिटर की वोल्टेज, तो ये हमारा आउटपुट में वापस से हमको जीरो मिल जाएगा, और हमारा जो दैट वी विल गेट द जीरो वोल्टेज कंपेरेटर गोज हाई दिस विल रीसेट द फ्लिप फ्लॉप एंड द आउटपुट एट पिन 3 विल फॉल टू जीरो. आउटपुट रिटर्न टू इट्स स्टेबल स्टेट, और हमारा आउटपुट है वापस से स्टेबल स्टेट में आ जाता है. एज द आउटपुट इज लो the discharge transistor is driven to saturation and capacitor will discharge completely वापस से capacitor discharge हो जाता है. तो इस तरह से हमारा ये capacitor है वो charge discharge होता रहता है. that we can see in the waveform. यहाँ पर हम इसको देख सकते हैं कि that is the trigger pulse which we apply.
यहाँ पर वी कैन सी वी अप्लाई वी आर सीइंग द वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटर दैट अप टू द मैक्सिमम वोल्टेज यहाँ पर 2/3 VCC तक हो सकता है। ट्रिगर पल्स है वो हमारी जैसे ही 1/3 VCC से यहाँ तक कम है, यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है कि ट्रिगर पल्स जैसे हमारी 1/3 VCC लेवल है इससे कम है तब तक हमारा ये कैपेसिटर चार्ज होना शुरू नहीं हुआ, और जैसे ही हमारा 1/3 VCC से ज़्यादा हमारी ये वोल्टेज होती है तो हमारा क्या होता है कैपेसिटर चार्ज होना शुरू होता है। और कब तक होता है, जब तक ये 1/3 VCC से कम हमारी वोल्टेज है वो रहती है, और इसके बाद हमारा ये डिस्चार्ज होता है कैपेसिटर। और ये दैट वी कैन सी द पल्स विड्थ हियर, जो हमारी हमको आउटपुट में पल्स विड्थ हमको मिल रही है आउटपुट वोल्टेज में, दैट इज 1.1 RC इन केस ऑफ द मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। तो बाई वेरिंग द वैल्यू ऑफ आर एंड सी वी कैन चेंज द पल्स विड्थ जो है हमारी, इसको हम चेंज कर सकते हैं आर और सी को वेरी करके। तो दैट इज द बेसिक सर्किट डायग्राम ऑफ द मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। ओके, थैंक यू वेरी मच।